मेरे फेसबुक लाइव पे कुछ मित्र लोग कमेंट करते हैं, वॉइस नॉट गुड, आवाज अच्छी नहीं है। तो मित्र, बात ऐसी है, मुझे भी पता है मेरी आवाज अच्छी नहीं है। आवाज अच्छी होती तो मैं खुद भी बहुत सारे संगीत के एल्बम गा गा के निकाल रहा होता। ये जो मैं आपको सुना रहा हूँ, गा रहा हूँ, ये प्रभु प्रेम में गा रहा हूँ। तो आप मेरी आवाज पे ना जाएं, आप भक्ति भाव पर जाएं, भाव पे जाइए। भक्ति भाव से सुनेंगे तो मेरी आवाज आपको सुंदर, मीठी, रोचक और सुरीली लगेगी।